बेटा लाइफ ऐसी है, कोई भी चीज परफेक्ट टाइम पे नहीं होती। लाइफ एक पीका रश की जैसे होती है। गाड़ी में इतनी भीड़ होती है तो आप सोचते हैं कि अगली गाड़ी, उसमें भीड़ नहीं होगी। अगली गाड़ी आती है तो उसमें भी उससे ज्यादा भीड़ होती है। तब आप सोचते हैं कि चलो नेक्स्ट ट्रेन डेफिनेटली भीड़ नहीं होगी। और ऐसे करते करते सारी गाड़ियां निकल जाती हैं। जो गाड़ी मिले उसमें घुस जाओ, जगह तो बनेगी ही।